सो hey guys, welcome back to our channel and you're watching the 5 lakh kid. So I hope आप लोग vlogs enjoy कर रहे होंगे. So आज अपने पास है पल्सर 125 2023 की मॉडल है. ये बेसिकली अपनी गाड़ी है. मैंने सोचा कंटेंट अगर बना ही रहा हो तो इसके ऊपर क्यों नहीं बनाओ एक बार, क्योंकि आफ्टर ऑल इट्स अ पल्सर मैन. सब लोग स्टार्टिंग फेज़ में यही गाड़ी लेके आगे बढ़ते हैं. तो मैंने भी सीखी थी, नहीं मैंने सीखी थी आई गेस CV ट्विस्टर से. सो उसके बाद डोमिनर लेने के बाद ये ली हुई है कि डोमिनर में माइलेज तो है नहीं, लेकिन इसमें माइलेज बहुत है भाई, बहुत है. आराम से 50-60 अबव दे देती है ये, अगर सही से चलाओ तो. मेरे तरह ऐसे भगाओगे तो नहीं चलेगा. तो ठीक है, चलिए पर गियर चेक करते. फर्स्ट गियर मैंने कर लिया. पीछे कोई गाड़ी है नहीं, तो लेट्स गो. तो फर्स्ट गियर जा रही है 36, सेकेंड गियर 59, थर्ड गियर 80 ऑलमोस्ट, और ये फोर्थ गियर लगा दिया मैंने. फोर्थ गियर 101, और ये फिफ्थ गियर लगा दिया मैंने. एक 108, 9, 10, 11, 12, 14 तक गई है. पंद्रह, 125 cc भाई, उसमें 115 जा रही है अभी भी. Let's see. सोलह, 116 अभी तक गई है. Let's see. हाँ ओके. मैंने सोचा था हार्डली 105-10 जाएगी, 116 तक गई है अभी तक भाई. इम्प्रेसिव. हाँ, मेरे लिए तो इम्प्रेसिव है भाई. मेन ये स्लोप का एडवांटेज मेरे को मिलेगा. रुको, ये हेलमेट का ये लगा लो स्ट्रैप. ये लोग रास्ता देखते नहीं है, बस चल देना है भाई. तो आई गेस 116 ही जाएगी, इसके ऊपर ये जाएगी नहीं. सो भाई नॉट अ बैड स्पीड. मेरे को लगा था थोड़ा मेरे को और ज़्यादा टाइम लगेगा इसका टॉप एंड उठाने में, बट भाई अच्छे जल्दी ही उठ गई. मेरा टाइम भी बच गया. चलो यहाँ से ही यूटर्न मार लूँगा मैं. देखो ये गाड़ी नहीं आ रही है ना. सो इधर रखता हूँ.
क्योंकि देखो परफॉर्मेंस वाइज ऑब्वियसली थोड़ा सा टाइम लेगी, आफ्टर ऑल 125 सीसी है, बट भाई राइड टू फन है भाई, ज़्यादा मेरे को टकिन नहीं करना पड़ा है, कुछ नहीं, आराम से अपना ये टॉप एंड निकाली है गाड़ी ने। तो भाई मेरे तरफ से थम्स अप है भाई इस गाड़ी को। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय गाइज, राइड सेफ, राइड हार्ड, बाय बाय। और आप लोग कहाँ से देख रहे हो ज़रा सा ज़रूर बताना, और आप लोग अगर 125 ओन कर रहे हो तो ज़रूर से कमेंट सेक्शन में आई एम अ प्राउड ओनर ऑफ पल्सर 125 ज़रूर लिख देना। तो चलिए बाय बाय।